वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं E88 प्रो ड्रोन की, जो कि एकदम कमाल का ड्रोन है और अभी बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रहा है। जो कि E88 प्रो ड्रोन है, जो कि E88 का अपग्रेडेड वर्जन है। और दोस्तों ये अब तक का सबसे ज़्यादा बिकने वाला ड्रोन है, क्योंकि ये ओनली आपको फोल्डेबल में इससे सस्ता ड्रोन नहीं मिलेगा। ये आपको 1800-1900 रुपये की प्राइस रेंज में मिल जाता है, जो कि लोकल मार्केट का प्राइस है। अगर आप ऑनलाइन भी परचेज करते हैं तो 2000 के आसपास में देखने के लिए मिल जाता है। तो अभी इस बॉक्स की अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। सारी चीज़ों को पहले मैं बॉक्स से बाहर निकाल लेता हूँ, उसके बाद एक एक करके सारी चीज़ें दिखाऊंगा। तो अभी देख सकते हैं बॉक्स के बाहर सारी चीज़ें आ गई हैं। यहाँ पर आपको 2 मैनुअल्स देखने के लिए मिल जाते हैं। तो इन दोनों मैनुअल्स में जो पहला वाला मैनुअल्स है, इसमें आपको इंस्ट्रक्शन दिया जाता है कैमरा ऐप को इंस्टॉल करने के लिए, और कैमरा ऐप कैसे वर्क करती है ये इंस्ट्रक्शन नंबर 2 करके आपको आज सारी की के बारे में समझाया हुआ है। तो मैंने अभी मैनुअल आपको अच्छी तरीके से दिखा दिया। अभी इस पैकेट के अंदर मैं दिखा देता हूँ आपको क्या क्या चीज़ें मिलती हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ 4 प्रोपेलर गार्ड्स देखने के लिए मिल जाते हैं। ये प्रोपेलर गार्ड आपकी ड्रोन की जो प्रोपेलर होती है, अगर दीवार से टकराता है तो उन्हें सेफ रखते हैं और इनकी वजह से आपकी प्रोपेलर डैमेज नहीं होती हैं। बाकी यहाँ एक स्क्रू ड्राइवर मिल जाता है और यहाँ पर आपको एक बैटरी देखने के लिए मिल जाती है, जो कि आपकी ड्रोन की बैटरी है। 3.7 वोल्ट 1800 mAh की ये बैटरी है, जो कि काफ़ी बढ़िया लगती है देखने में। तो यहाँ पर इसमें चार्जिंग पॉइंट है और इंडिकेटर लाइट भी यहीं पर है, छोटा सा छेद जो है, और बाकी आप इसे ड्रोन में लगा सकते हैं। तो चलिए बैटरी मैंने आपको अच्छी तरीके से दिखा दी है। अभी यहाँ पर देखेंगे तो ये है इसके प्रोपेलर्स। इन प्रोपेलर्स का आप यूज़ कर सकते हैं जब आपके ड्रोन की प्रोपेलर डैमेज हो जाएंगी। वैसे तो ये फोल्डेबल है, अगर टकराता भी है तो फोल्ड हो जाएंगी, और उसके बावजूद आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाता है प्रोपेलर गार्ड, जिसकी वजह से बिल्कुल डैमेज नहीं होंगी। बाकी एक चार्जर देखने के लिए मिल जाता है, जो कि आपकी ड्रोन की बैटरी के लिए चार्जर है। तो आप इस चार्जर से अपने ड्रोन की बैटरी को चार्ज कर सकते हैं। बाकी अभी मैं आपको रिमोट दिखा देता हूँ अच्छी तरीके से। रिमोट आप देख सकते हैं ऊपर की साइड में इसमें 2 एंटीनाज हैं, और इन एंटीना से आपकी रिमोट की जो रेंज होती है वो थोड़ी एक्सटेंड हो जाती है, तो इन्हें खोल के रखना। और बाकी यहाँ पर ये सारे ट्रिम बटन्स हैं आपको जो देखने के लिए मिल जाते हैं। बाकी दोस्तों इस ड्रोन में आपको 2 जॉयस्टिक देखने के लिए मिल जाती है, जिसमें पहले वाली जॉयस्टिक से आप ड्रोन को अप डाउन लेफ्ट रोटेट या राइट रोटेट कर सकते हैं, और जो सेकेंड वाली जॉयस्टिक है उससे फॉरवर्ड बैकवर्ड लेफ्ट राइट कर सकते हैं। और यहाँ पर इंडिकेटर लाइट्स है, ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पर छेद है, जो ये इंडिकेटर लाइट है, बीच में ऑन ऑफ का बटन है, और ऊपर एंटीना को हम क्लोज कर देते हैं। बाकी दोस्तों ये वाला जो बटन है ये स्पीड मोड का बटन है, इसमें 3 स्पीड मोड है। और बाकी ये जो बटन है हैंडलेस मोड का है, ये 6 एक्सिस ज़ायरो का है, और ये 360 फ्लिप का है। तो सारा ही फंक्शन लगभग इस ड्रोन में अवेलेबल है। बाकी पीछे की साइड में आप इसमें बैटरी इंस्टॉल कर सकते हैं। बाकी दोस्तों नीचे की साइड में अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर इसका मोबाइल होल्डर होता है, यानी अपना मोबाइल आप यहाँ पर लगाकर अपने ड्रोन की कैमरा की फुटेज को लाइव अपने सामने ही देख सकते हैं फ्लाई करते वक्त ही। बाकी रिमोट मैंने आपको अच्छे तरीके से दिखा दिया। अभी मैं ड्रोन आपको अच्छे तरीके से दिखा देता हूँ। ड्रोन देख सकते हैं ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा ड्रोन नहीं है, काफ़ी कॉम्पैक्ट सा ड्रोन है और काफ़ी बढ़िया लगता है। इसकी जो लुकिंग है वो थोड़ा थोड़ा मैच खाती है DJI के ड्रोन से, देख सकते हैं। और इसका कलर भी जो है वो DJI के जैसा ही कलर है, जैसे कि मैविक मिनी है उसी के जैसा इसकी लुकिंग है। और इसे भी मैं अनफोल्ड करके आपको दिखा देता हूँ ये किस तरह का लगता है। आप देख सकते हैं अनफोल्ड होने के बाद इसकी लुकिंग जो है वो काफ़ी बढ़िया लगती है देखने में। तो दोस्तों अनफोल्ड होने के बाद आप देख सकते हैं इसका साइज़, अगर मैं अपने पूरे हाथ पे लेता हूँ तो ये ईजिली आ जाता है, ठीक है। तो काफ़ी सही साइज़ है इसका, और ये कॉम्पैक्ट सा ड्रोन है। तो अभी मैं ड्रोन आपको चारों तरफ से दिखा देता हूँ, और ये E88 प्रो ड्रोन है। बाकी इसके सामने की साइड अगर आप देखते हैं इसके हेड पर, तो यहाँ पर इंडिकेटर लाइट्स लगी होती हैं। ये इसका कैमरा है, जो कि एडजस्टेबल कैमरा है, लेकिन ये आपको हैंड से एडजस्ट करना होगा। ये फंक्शन आपको रिमोट से नहीं मिलता है। देख सकते हैं वहाँ पर ड्रोन प्रो लिखा हुआ है, तो ये E88 का प्रो वर्जन है। बाकी यहाँ पीछे की साइड में और ऊपर की साइड में इंडिकेटर लाइट्स लगी होती हैं, और सामने की साइड में इंडिकेटर लाइट्स लगी होती हैं, और ऊपर की साइड में ऑन ऑफ का बटन है। जैसे ही आप इसे प्रेस करते हैं तो ये ड्रोन ऑन हो जाता है, ठीक है। तो अभी इसमें आप देख सकते हैं हमें 2 बैटरी मिलती है, एक एक्स्ट्रा हमारे पास रखी है और एक बैटरी हमें इसके साथ मिली है, और इसका प्राइस है ओनली 1800 रुपये। तो ये मैंने 1800 रुपये का ओनली मार्केट से परचेज किया है। तो दोस्तों इसका प्रोपेलर आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा स्मूथ है, और काफ़ी बढ़िया तरीके से इसकी प्रोपेलर घूमती है, ठीक है। तो ड्रोन काफ़ी बढ़िया है, मतलब इसकी प्राइस रेंज की बात करें उस प्राइस रेंज में ये बहुत ही बढ़िया ड्रोन है। अगर महंगा मिलता है 5000 के आसपास तो फिर बेकार है, लेकिन अपनी प्राइस रेंज में सुपर हीरो ड्रोन है। बाकी एक कैमरा इसमें आपको सामने की साइड मिल जाता है, एक कैमरा नीचे की साइड मिल जाता है। तो ये डुअल कैमरा ड्रोन है, और दोनों ही कैमरा वाईफाई के थ्रू आपके मोबाइल पर शो हो जाते हैं। और दोनों ही कैमरा की फुटेज मैं आपको लास्ट में टेस्ट कराऊंगा कि कैसी इनकी फुटेज है। बाकी यहाँ से आप कुछ इस तरह से प्रेस करके इसकी बैटरी को निकाल सकते हैं। तो इसमें 2 बैटरी हैं, दोनों बैटरी को आप काफ़ी अच्छा यूज़ कर सकते हैं। दोनों बैटरी से आपको काफ़ी अच्छा प्ले टाइम मिल सकता है। देख सकते हैं दोनों बैटरी हैं कुछ इस तरह से, ठीक है। इन बैटरी को आप देख सकते हैं, यानी दोनों मिलकर ये 3600 mAh की बैटरी बन जाती हैं, जो कि दोस्तों लगभग आपको 25 मिनट का प्ले टाइम ईजिली दे देती हैं, जो कि काफ़ी तगड़ा प्ले टाइम है। DJI के ड्रोन भी इतना ही प्ले टाइम देते हैं। तो देख सकते हैं बैटरी को मैंने इसमें लगा दिया है। अगर बैटरी को चार्ज करना है तो आपको केबल मिलती है इसके साथ, उस बैटरी को चार्ज भी कर सकते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पर अगर आप चाहें तो इन प्रोपेलर गार्ड्स का भी यूज़ कर सकते हैं,
तो देख सकते हैं प्रॉपर गार्ड कुछ इस तरीके से इसमें लग जाते हैं और उसके बाद तो ये एकदम ही कमाल का लगता है। तो दोस्तों ड्रोन तो मैंने आपको अच्छी तरीके से दिखा दिया है, मैंने इसकी सारी एसेसरीज भी आपको अच्छी तरीके से दिखा दी है। अभी अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, लिंक को फॉलो करके सीधा अमेजोन पे जाके आप इसे बाय कर सकते हैं, जिसका प्राइस है ओनली 2000 के आसपास मिल जाएगा, अप डाउन होता रहता है इसका प्राइस। तो अभी आपने इसकी लुकिंग वगैरह सब देख ली है, यानी दोस्तों ड्रोन मैंने आपको अच्छी तरीके से दिखा दिया है। अभी हम एक काम करते हैं, अपने रिमोट में बैटरी इंस्टॉल कर लेते हैं। तो यहाँ पीछे की साइड से आप इसे ओपन कर सकते हैं और इसमें 3 बैटरी डलती हैं, चार्जेबल या नॉन चार्जेबल, जो आपके पास हो आप डाल सकते हैं। कम से कम एक बार डालेंगे तो 5-6 महीने में आपको डालने की दोबारा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एक बार डाल के कम से कम 5-6 महीने चल जाएगी। तो देख सकते हैं मैंने बैटरी को डाल दिया है, ढक्कन को क्लोज कर दिया है। अभी जैसे ही इसे ऑन करेंगे यहाँ पर इंडिकेटर लाइट जलनी स्टार्ट हो जाएगी, देख सकते हैं ब्लू कलर की यहाँ इंडिकेटर लाइट जल रही है। ठीक है, तो हमारा रिमोट और ड्रोन बहुत अच्छी तरीके से तैयार है। तो दोस्तों अभी एक काम करते हैं, इसकी जो कैमरा एप्लीकेशन है उसे हम अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेते हैं। उसके लिए हम अपना मोबाइल लेते हैं और इसका जो कैमरा मैनुअल इसके साथ आया था उसे लेते हैं और हमारे मैनुअल में QR स्कैनर होना चाहिए। तो अगर आपके मोबाइल में QR स्कैनर नहीं है तो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और उसके बाद QR स्कैनर को ओपन करेंगे। ठीक है, तो मैं देख लेता हूँ मेरा QR स्कैनर कहाँ है। देख सकते हैं कुछ इस तरह से QR स्कैनर इस कोड को स्कैन कर लेता है। ठीक है, उसके बाद जैसे ही आपका QR कोड स्कैन हो जाता है, यहाँ लिंक मिलता है, लिंक पे प्रेस करके आप सीधा यहाँ वेबसाइट पे चले जाते हैं और वेबसाइट पे जब यहाँ जाते हैं यहाँ पर आपको एंड्रॉयड पे क्लिक करना है। अगर आपका एंड्रॉयड डिवाइस है तो आपको एंड्रॉयड पे ही क्लिक करना है, iOS डिवाइस है तो iOS पे क्लिक करना है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं पहले से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर चुका हूँ, तो सीधा ओपन का ऑप्शन आ रहा है, तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे ये ओपन हो जाएगी। ठीक है, कुछ इस तरह की इसकी एप्लीकेशन खुलती है। तो दोस्तों अगर आपका ड्रोन ऑन होगा और आप वाईफाई से कनेक्ट कर लेंगे, स्टार्ट के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पे आपके ड्रोन का कैमरा शो होना स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी ये काम करते हैं, हम अपने मोबाइल को अपने रिमोट में लगा लेते हैं। उसके लिए यहाँ से आपको इसे मोबाइल होल्डर को इस तरह से खींचना होगा और उसके बाद आपके मोबाइल को यहाँ पर लगा देना होगा। ठीक है, तो देख सकते हैं हमारा जो मोबाइल है इसमें अच्छी तरीके से लग चुका है। ठीक है, अब हमारी सारी चीज़ें तैयार हैं और हम अब कर लेते हैं अपने ड्रोन को भी ऑन। जैसे आप यहाँ पर प्रेस करते हैं ड्रोन के ऊपर 2 सेकंड के लिए तो आपका ड्रोन ऑन हो जाता है। उसके बाद दोस्तों रिमोट को ऑन करते हैं और फर्स्ट वाली जोइस्टिक को अप एंड डाउन करते हैं। ठीक है, हमारा जो ड्रोन है वो रिमोट से कनेक्ट हो गया है। अभी हमें अपने मोबाइल से भी इसे कनेक्ट करना है। उसके लिए हम वाईफाई सेटिंग में जाएंगे। ठीक है, वाईफाई सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर इसके सिग्नल मिल जाएंगे, देख सकते हैं वाईफाई HD 4K, आपको इससे कनेक्ट कर लेना है। ठीक है, यहाँ पर आपको इसे कनेक्ट करना है। तो ये कुछ देख सकते हैं कुछ ही सेकंड में कनेक्ट हो जाता है। उसके बाद जो आपने एप्लीकेशन डाउनलोड की थी आपको उसे ओपन कर लेना है। तो देख सकते हैं ये रही वो एप्लीकेशन और जैसे आप ओपन करेंगे स्टार्ट के बटन पे क्लिक करेंगे, आपके जो ड्रोन का कैमरा है वो आपके मोबाइल पे शो होना स्टार्ट हो जाएगा। देख सकते हैं कैमरा काफ़ी अच्छे तरीके से हमारे मोबाइल पे शो होना स्टार्ट हो गया है। तो दोस्तों ये काफ़ी बढ़िया ड्रोन है और इसका कैमरा में कोई लैग भी नहीं है, आप देख सकते हैं काफ़ी स्मूथली काम कर रहा है। तो दोस्तों अगर आप इस कैमरा से वीडियो एंड फोटो लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको मोबाइल में ऑप्शन मिल जाते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे तो मेरी जो कैमरा ऐप है वो उल्टी आ रही है। यहाँ पर कैमरा स्विच के लिए ऑप्शन है, जैसे ही प्रेस करेंगे इस कैमरा स्विच पे तो इसका नीचे वाला कैमरा ऑन हो जाएगा। यहाँ स्पीड मोड है, यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए है। देख सकते हैं अभी इसका नीचे का कैमरा ऑन हो गया है, मैंने क्योंकि प्रेस कर दिया था उस पर, तो 2 सेकंड बाद इसका नीचे का कैमरा ऑन हो जाता है। ठीक है, तो देख सकते हैं कि नीचे का कैमरा भी काफ़ी अच्छी तरह से काम कर रहा है। अभी मैं सामने वाले कैमरे को ही खोल लेता हूं, तो देख सकते हैं इसका जो क्लिक करते ही सामने वाला कैमरा आ जाता है। बाकी यहाँ पर फोटो वीडियो के लिए आपको ऑप्शन मिल जाता है और थर्ड वाले फोल्डर में आपकी सारी फोटो एंड वीडियोस चली जाती हैं। ठीक है, तो इसी तरीके से इसकी एप्लीकेशन काम करती है। तो एप्लीकेशन मैंने आपको अच्छी तरीके से दिखा दी है। अभी आपको कुछ नहीं करना है, बस फर्स्ट जोइस्टिक को ऊपर करना है और आपका जो ड्रोन है वो फ्लाई करना स्टार्ट कर देगा। तो जैसे ही आपकी पहली वाली जोइस्टिक को आप ऊपर कर देंगे तो ये फ्लाई करना स्टार्ट कर देगा। तो चलिए दोस्तों लेके चलते हैं इसे ग्राउंड में और करते हैं इसकी फ्लाइंग टेस्टिंग और इसकी कैमरा टेस्टिंग। I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry, such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then
baby, have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong. In an ashtray, I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away. Like nothing I found, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta
buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade